दोस्तों एक शायर है, जरा गौर कीजिएगा कि इंसान के कंधों पर इंसान जा रहा था, इंसान के कंधों पर इंसान जा रहा था, कफन में लिपटा अरमान जा रहा था। इंसान के कंधों पर इंसान जा रहा था, कफन में लिपटा अरमान जा रहा था। अरे जिसे भी मिली बेवफाई मोहब्बत में, कि जिसे भी मिली बेवफाई मोहब्बत में, वफा की तलाश में कब्रिस्तान जा रहा था, वफा की तलाश में कब्रिस्तान जा रहा था। आय हाय हाय हाय।